ये है इस साल का सबसे पॉपुलर सैमसंग का 9 kg फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन, जिसमें आपको मिलता है एनर्जी एफिशिएंट मोटर, एआई वॉश टेक्नोलॉजी और एकदम प्रीमियम डिजाइन। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये मशीन सिर्फ फैंसी फीचर्स का शो ऑफ है या इसके वॉशिंग परफॉर्मेंस में भी दम है। एआई वॉश फीचर स्मार्टली लोड एंड डर्ट को डिटेक्ट करके डिटर्जेंट एंड वाटर को एडजस्ट करता है, मतलब ना ओवर वॉश ना अंडर वॉश, हर बार परफेक्ट क्लीन क्लॉथ्स। 5 स्टार रेटिंग के साथ ये पावर कंजम्पशन भी 30-40% तक कम करती है, तो लॉन्ग टर्म में काफी सेविंग मिलती है। पर यहीं पे नेक्स्ट कंफ्यूजन शुरू होता है। अगर बजट 40,000 के अराउंड है तो क्या सैमसंग का ये मशीन ही बेस्ट ऑप्शन है या एलजी और आईएफबी जैसे ब्रांड्स बेटर वैल्यू देते हैं।